वो डॉक्टर साहब उसका रीजन ये ना, पहले 3 4 5 6 बच्चे होते थे, ऐसे ही पल जाते थे, अब होते हैं 1 या 2। माँ बाप ओवर सेंसिटिव नहीं हो गए हैं कुछ? तो ओवर सेंसिटिव तो है ही इस समय में, बिल्कुल ब्लिंकिट का जमाना है ना कि भाई मेरा बच्चा आज ही बीमार हुआ, दूसरे दिन फोन आ जाता है, मैसेज आता है कि डॉक्टर साहब अभी तक ठीक नहीं है। लेकिन ये सब हो सकता है कुछ हमारे समझाने में भी होते हैं, हम यूजुअली पेरेंट्स को हम समझा के भेजते हैं कि भाई ये 3 से 5 दिन लगेगा, लेकिन धैर्य तो आपको पता ही है क्योंकि दोनों वर्किंग है, ऑफिस सफर करता है, रात की नींद भी सफर करती है, भाई ये तो होगा ही, छोटे बच्चा टाइम तो लेगा इस तरह का। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।